ये 3 स्मार्ट किचन गैजेट कुकिंग और क्लीनिंग दोनों को सुपर इजी बना देंगे। लेकिन अगर तुम स्कूल में पढ़ते हो तो लाइक करो और कॉलेज में पढ़ते हो तो लाइक करके सब्सक्राइब कर दो। नंबर 1 सिलिकॉन ऑयल फनेल। अब बॉटल में ऑयल डालना हो तो इससे इजीली डाल सकते हो और ये फनेल फ्लेक्सिबल है और ये इजीली फोल्ड भी हो जाता है। नंबर 2 मल्टीपर्पज बाउल। वॉश करो, ड्रेन करो और सर्व भी करो। इसका स्टील बाउल प्लस टेनर कॉम्बो लिटरली टाइम सेवर है। नंबर 3 वायर डिश क्लॉथ। स्पंज बार बार खराब होता है तो ये वायर क्लॉथ से पैन, तवा और सभी बर्तन को अच्छे से क्लीन कर सकते हो।